ये लेयर बनी होती है कि बनी गया पूरा बढ़ गई। एक बार मोटे बार से खिसके देखिए थोड़ा ना, रहने दे। इसी को मारते रहो, फिर मैं मारूंगा। भगवान करो कल्याण। वो लाऊं बजरी मंगवाए उससे। बजरी नहीं, इसी से मिट्टी मिट्टी लगा लो हल्की सी। नहीं वो रेता नहीं हुआ इन वाली। ना ना, यही ठीक है, मिट्टी हैं? मिट्टी ठीक है। अब बिग एंड को टाइट किया जाएगा। बिग एंड को टाइट करने के लिए बहुत कम है। बिग एंड को टाइट करेंगे हम। चलने योग्य है, संतोषजनक। ये लास्ट था ना? बस लास्ट है। क्या दे? लंबी रोड कहाँ है? लंबी रोड उधर ही आपही के अगल बगल में। उधर साइड में देखना आपके अगल बगल में भगवान है, तेरे पीछे तो नहीं है। एमोल नया डालेगा पुराना वाला? ना ना, ऑयल नहीं ला रखा हमने। इंजन घुमाऊंगा मैं, इधर देखो। अब फ्लाई व्हील को घुमाया जाएगा। दिख रहा है? नहीं घुमाते हुए हैं? हाँ ठीक है सर। टाइट करते हैं बिग एंड को। कर दूँ ना ना, दोबारा टाइट करने के दिखाओ इसको।
बंद कर। दूसरे को खोलो, इसको हाथ से खोल लो। अच्छा ये एक साथ चेंज होते हैं? दो दो करके आते हैं ना नीचे ऊपर। अच्छा पीस फिटेड है। इसमें फिटेड है। पीस आ गया इसमें साथ में। ये तो टक का सर। हाँ पिस्टन ऊपर के वाला पीस भी निकालो। इसमें लगा पेच किसी दरवाजे में। यहाँ से पेच किस लगाइए, यहाँ से यहाँ स्क्रू ड्राइवर। धीरे धीरे नीचे आ रहा है। ये ठीक दारी थी इसमें ना रखी है। देखो इसको पीछे ऐसी होनी चाहिए, इसमें दारी नहीं है। ठीक है दोनों। यहाँ से निकाला जाए, 20 से धक्का दो इसको, 20 से। हाँ यहाँ से इसको ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। निकालते हैं। ठीक है, निकालने के बाद में इसको साफ करते हैं। साफ करके इसको चेक करते हैं कि कोई दाग तो नहीं है। दाग नहीं है तो नया पीस डालेंगे हम इसमें। एक ही बचे, दो बचे। ठीक है, ठीक है, दो ही बचे हैं। दो और हैं। नहीं हो रहा दो। पहले मक्खी को मक्खी से मिलाओ। मक्खी को मक्खी से मिलाए। मुझे भी दिखाओ। ये मक्खी को मक्खी से ये मिला दिया है। ये आ रहा है सेट। यहाँ पर उंगली रखो, इसको यहाँ से उधर से दबा दो पूरा। इधर से इसको पुश करते हैं। पुश करने के बाद में इसको चेक करते हैं कि सही फिट हो गया है। फिट होने के बाद पीस ऊपर, दूसरा पीस इसके ऊपर लगाएंगे। पहले इसको लगाने के लिए ऊपर डालेंगे इसको। ये आ गया है ऊपर वाला पीस, इसमें सेट करने के लिए मक्खी मिलानी। पहले मक्खी मिलाएंगे। मक्खी मिलाई जाएगी। मक्खी है, मक्खी को यहाँ मिलाते हैं। ये मक्खी से मक्खी मिलाते हैं। इसको मक्खी से मक्खी मिल जाएगी। इसको से धक्का दो उसको उधर। स्क्रू ड्राइवर से धक्का नहीं देंगे। पहले ये आ गई सेट। अब ये मक्खी से मक्खी मिल गई है। उस स्क्रू ड्राइवर से इसको पुश करेंगे। रुको एक मिनट का, मक्खी से मक्खी। मिल गई। आप धक्का दो इसको ऊपर। ये सेट हो गया। अभी बिल्कुल पूरा सेट हो गया है। यहाँ पे ये एकदम बिल्कुल लेवल में आ गया है। ठीक है, क्रैंक में तेल लगाना है। तेल की डिब्बी कहाँ रखी थी? डिब्बी कहाँ रखी थी? मेरे पास नहीं है।
इसके ऊपर और लगाओ। ऑयल लगाने के बाद में करेंग के ऊपर ऑयल लगाएंगे चारों साइड में, पूरे गोल गोल में करेंग के ऊपर लगाएंगे। ठीक है, करेंग के ऊपर लगाने के करेंग के ऊपर पूरे में तेल लगा दिया है। ठीक है, ऊपर की साइड भी चपड़ दिया। हाँ, ऊपरी साइड से चपेट दिया, एक बार पूरा चपेट दिया है ना। नीचे की साइड में इसको पुश करें। अब सेट हो गया है, इसके बाद में इसको नीचे में लेकर इसको सेट करेंगे। इसमें बढ़िया तेल लगा। बढ़िया करके पहले तेल लगाएंगे अच्छी तरह। लो बोल्ट डालो। दोनों बोल्टों को पहले मक्खी वाली साइड मिलानी है। ठीक है, हाँ, ये मक्खी वाली साइड है। वो ऊपर वाली मक्खी वाली साइड से मिलानी है। अब दोनों साइडों को मक्खी की साइड में, ये मक्खी साइड में, मक्खी साइड मिलाएंगे। यहाँ से ये मक्खी साइड में, ये इधर से ये मिलेगा। इसको मिलाने के बाद में इसको हम टाइट करेंगे। अब ये पीस को मुंह मत दिखाना, मेरा हाथ ही दिखाना। साफ करना है। पीस को इसको साफ करने के बाद में पीस को साफ करना है। पीस को साफ करने के बाद में इसको मक्खी की साइड में देख के प्रॉपर इसको सेट करना है। सेट हो गया है। सेट होने के बाद में इसके ऊपर हम ऑयल लगाएंगे चिकनाहट करने के लिए, क्योंकि आगे के लिए फिर दोबारा अगर गाड़ी स्टार्ट करे तब वो घूमे ना। दूसरे पीस को साफ करेंगे, उसके ऊपर ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद में इसको ऊपर वाले कपड़े में पहले सेट करेंगे, मक्खी को मक्खी से मिला के। जब ये सेट हो गया है तो उसके बाद में इसको पुश करेंगे नीचे की तरफ और इसको क्रैंक शाफ्ट के ऊपर लगा देंगे। क्रैंक शाफ्ट के ऊपर लगाने के बाद नीचे वाला पीस मक्खी से मक्खी मिलाएंगे। मक्खी से मक्खी मिलाएंगे, ऊपर वाले पीस की और नीचे वाले पीस की, दोनों पीस मिलने के बाद में उसको टाइट करेंगे। वो पूरा टाइट अच्छी तरह करेंगे क्योंकि लूज ना रहे। बंद कर दो बीच वाला। दोनों कनेक्टिंग रोड को अच्छी तरह टाइट करेंगे क्योंकि दोबारा लूज ना रहे। अच्छी तरह इसलिए टाइट करते हैं रोड को कि दोबारा पीस घूमने का डर है। पड़ने वाला आपका बैटरी बन गई। हाँ जी सर, निकला नहीं बिकती, बंद कर दो। टुनाइक है बहुत है। एक तो घूम रहा है या टाइट तो नहीं हो रहा, फ्लाई व्हील सही चल रहा है, इसका मतलब पीस डले हैं वो बिल्कुल सही है और सेट अपनी जगह हो गए हैं। फ्लाई व्हील अच्छी तरह घूम रहा है और फ्लाई व्हील
बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से घूम रहा है। बिग एंड खोलेंगे। बिग एंड को हमने पहले खोल रखा था क्रैंकशाफ्ट को चेक करने के लिए कि लूज तो नहीं हो रखा है। बिग एंड को खोलेंगे। सब्जी ठीक होती है क्या वो? हाँ है और क्या, पनीर वाली ले आओ। वो ले आया मैं छोटा ब्लैक। पनीर वाली हाँ मेरे को भी देना। वैसे ले आपने नहीं है यही खाएंगे वो। ले लो, जोर लगाओ। ये चलो बिग एंड को खोल रहे हैं हम। बहुत ज्यादा टाइट होता है। ऐसे झटका नहीं मारना। चलो नहीं ये नहीं मारो जोर। चलो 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 हाँ चलो। बिग एंड खोल रहे हैं, बहुत ज्यादा टाइट होता है क्योंकि क्रैंकशाफ्ट को ये चलो चलो वही डाल दी। कैच करके रखता है। पीछे लगाओ पीछे लगाओ मैं खींच लूंगा वहां से। डाल दो बस कोई बात नहीं डाल दो। बस बस बस। फ्री तो नहीं गया ना ये होने वाली चीज नहीं है। चलो अब लगानी जोश नया है। चलो बिग एंड को खोल रहे हैं अभी। बच्चे का ठीक है। हाँ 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 बस बस गया। हाँ चलो हाँ उधर से करना है आराम से झटका नहीं हो। चलो अब खुल जाएगा। चलो चलो पीछे लो अपना खींचो। बिग एंड बहुत टाइट होता है क्योंकि ये क्रैंकशाफ्ट को रोक के रखता है। बिग एंड को डाउन करेंगे। थोड़ा साइड हो जाना, तेल गिरेगा। ये बिग एंड है। एक बिग एंड खोल दिया है और दूसरा खोल रहे हैं। इसलिए चेक करेंगे क्योंकि कहीं क्रैंकशाफ्ट में कोई घर्षण तो नहीं हुआ है। ये बिग एंड नीचे आ गए हैं। ये जो गोला बनता है ना राउंड राउंड, हाँ जी इसमें हाँ, ये ओके पीस है। इसका मतलब ये सही है। ओके बीच है। मक्खी मेरी साइड में है, आपकी साइड में। मक्खी आपकी साइड में सर। अभी हम वापस फिट करेंगे इसको मक्खी से मक्खी मिला के। बिग एंड को चेक कर लिया है, ठीक पाया गया, संतोषजनक पाया गया, अच्छा पाया गया। ये भी चेक किया, अच्छा पाया गया, संतोषजनक पाया गया। है ये है बड़ी पास बिगेट। ये दाग नहीं है, ये वैसे हो रहा। ऐसे में नाखून लगाओ। हाँ दाग क्या कर सकते, चलने योग्य है। क्रैंक देख लेते। अब क्रैंक को चेक करेंगे। टॉर्च ऑन नहीं किया मैंने। टॉर्च ऑन करो ऊपर से, बंद, इसको पॉज करो, बराबर वाला निशान दो, बराबर।